हेई गाईज वाकुम बैक तो माई चैनल आज मैं आप सब के साथ मेकरवा चौथ मेकप लुक शेयर करूंगी और आज का मेकप लुक आपको बहुत जादा अच्छा लगने वाला है क्योंकि आज के मेकप लुक को आप किसी भी आउटफिट के साथ मेकर सकते हो सबसे पहले अपनी सकिन को हमें प्रैप करना है मौस्टराइजर लगा कर ये प्राइमर लगाने के बाद फिर फॉंडेशन लगाने से पहले मैं यहाँ पर अपनी सकिन पर कलल करेक्टर लगा रही हूँ जहाबे भी डार्क सरकल वगेरा है और अगर आप मेरे मेकप लुक को फॉलो कर रहे हो और आपके डाक सरकल वगेरा या फिर डाक स्पोर्स नहीं है तो आप इस जो यह वाला जो स्टेप है इसे आप स्किप कर सकते हो फांडेशन में थोड़ा सा सिमर वाला मैं एड करूंगी सिमर पाउडर क्योंकि थोड़ा सा तो हमें शैनी नजर आना है क्योंकि करवा चौत है और वैसे गाइज मैं आपको बताओं कि अब थोड़ा बहुत मेकप करना मुझे आने लगा है तो लास्ट इयर भी जब मैंने करवा चौत पे मेकप करा था तो काफी लोगों के अच्छे-च्छे कमेंट आये थे और आप ने लब वीडियो वगेरा आदर जो मेरे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म से वहाँ पर जब मैं वीडियो मेकप के डालती हूँ न तो लोग ये बोलते हैं कि कहां से मेकप सीखा या फिर कितने अच्छा लग रहा है कभी हमें भी हमारा भी कर दिया करो हमारा भी मेकप कर दिया करो हो लोग पाली нापड़े देना पड़े गा मजलब ऐस लगताए अच्छे-चे कमेंट्स परने के बाद लगता है कि जो डिरेक्शन हमने सेलेक्ट करी है वो बिल्कुल सही है हमारी life के लिए और मैंने Mazzinta कलर की सारी पैनी है तो उसी के according ही मैं अपना eye makeup लुक कर रही हूँ और eye makeup जो है वो बिल्कुल simple सा मैंने करा है फिर contour तो करना बहुत ज़ादा ज़रूरी है क्योंकि थोड़ा सा face मतलब flat नजर आता है और लुक भी अच्छा लगता है फेस का देखते ही देखते मेरा मेकप जो है वो विल्कुल कम्प्लीट हो गया है ब्लशर के बिना मेकप अधूरा लगता है क्योंकि थोड़ा सा पिंक पिंक भी नजर आना है हमें अब यहाँ पी शाइन फेस पे दिखानी है तो हमें यहाँ पर जो हमारा यह क्या कहते है इसको मेरे याद नहीं आ रहा है हां जी हाइलाइटर हाइलाइटर तो ज़रूर दिखना है हमें इसलoting हाइलाइटर लगाएंगे और माजेंटा सारी पैनी है कोमेंट करके जरूर बताना गाइस और मेरा जो मेकप लुक है बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने किया है आप भी इसे कर सकते हो मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल देन गुडबाई and टेक केर अवरिबडी